अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं जिंजर कैंडी। सर्दियों में खांसी ज़ुकाम से राहत पाने के लिए इस कैंडी का इस्तेमाल करें। तो चलिए जान लेंगे इसे बनाने का तरीका। यहाँ मैंने लिया है अदरक आधा कप। इसको अच्छी तरह से हम अदरक को छील लेंगे और इसे दरदरा सा पीस लेंगे। अदरक को पीसते वक्त ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें। इसे बनाने के लिए हम एक पैन को चढ़ा लेंगे और उसमें डाल देंगे हमारा पिसा हुआ अदरक का पेस्ट। अदरक को हमने हल्की आंच पे भूनना है। इसको तब तक भूनें तब तक के इसमें से हल्की सी खुशबू आने लगे। जिस कप से आप अदरक को मेजर करेंगे उसी कप से आपको 4 गुना गुड़ या 4 गुना शक्कर का इस्तेमाल करना है। यहाँ मैंने लिया है 2 कप गुड़ और 2 कप शक्कर। तो चलिए 2 कप गुड़ को भी इसमें शामिल कर लेंगे। और 2 कप शक्कर को भी इसमें शामिल कर लेंगे। इसको हल्की आंच पे ही चलाते जाइए तब तक के गुड़ और शक्कर पूरी तरह से घुल ना जाए। गुड़ और शक्कर अच्छी तरह से घुल चुका है। अब हम इसमें शामिल कर देंगे आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून इलायची पाउडर। इसको अच्छी तरह से मिला लीजिए और इसको अब हम टेस्ट कर लेंगे। इसके लिए आप एक बाउल ले लीजिए, उसमें पानी डाल लीजिए और इसमें 1 ड्रॉप हमारा गुड़ का मिक्सचर डाल लीजिए। देखिए ये बॉल की कंसिस्टेंसी में बन रहा है, लेकिन हमें क्रिस्टल कंसिस्टेंसी चाहिए, इसलिए हम इसको थोड़ी और देर के लिए पका लेंगे। इसको हल्की आंच पे ही पकाइए। इसका फ्लेम हाई करने से इसमें कड़वापन आ सकता है। 5 मिनट के बाद फिर से हम इसको टेस्ट कर लेंगे। देखिए हमारा मिक्सचर को हमने ले लिया है। ये अब परफेक्ट क्रिस्टल कंसिस्टेंसी में बन गया है। आपका मिक्सचर भी इसी तरह से बनना है। अगर ये इस तरह से कंसिस्टेंसी में आ गया है तो आप फ्लेम को जल्द से जल्द स्विच ऑफ कर लीजिए और ड्रॉप्स को बनाना स्टार्ट कर लीजिए। यहाँ मैं प्लास्टिक पेपर का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके लिए आपको ग्रीस करने की कोई ज़रूरत नहीं। इस तरह से आप जल्द से जल्द ड्रॉप्स बना लीजिए। ये गुड़ का मिक्सचर हर 2 मिनट के लिए सख्त होता जाता है, इसलिए आप 2 टीस्पून और पानी शामिल कर लीजिए और इसको फिर से रीहीट कर लीजिए। कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लीजिए और फिर से ड्रॉप्स बनाना चालू कर लीजिए। इन सारे ड्रॉप्स को 20 से 30 मिनट के लिए फ़ैन के हवा में सूखने दीजिए। हमारे सारे कफ ड्रॉप्स बन के तैयार हैं। देखिए कितनी आसानी से निकल रहे हैं, है ना ये सच में विक्स के ड्रॉप्स की तरह। इसको आप ज़रूर घर में बनाइए। इसी वक्त हम इस पे पिसी हुई चीनी को भी डस्ट कर लेंगे। इस तरह से ये बिना चिपके ज़्यादा दिन के लिए स्टोर रहते हैं। इसको एयरटाइट कंटेनर में स्टोर कर लीजिए। इसके आवाज़ से ही आपको पता चल जाएगा कि ये कितनी अच्छी तरह से बन गए हैं। देखिए हमारा बेहतरीन और फ़ायदेमंद जिंजर कैंडी बनके तैयार है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। आपके घर में बड़े बूढ़े और बच्चे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।